अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। यूट्यूब चैनल क्विक अपडेट्स में गुलाम मुस्तफ़ा काजी आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर है एक नई वीडियो लेकर। उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। इस्लामाबाद दुनिया के खूबसूरत तरीन शहरों में से एक है और ये दुनिया कहती है। यहाँ की रोड्स, यहाँ की ग्रीनरी, यहाँ के पहाड़, यहाँ के जंगलात, यहाँ की बिल्डिंग्स और यहाँ के मौसम सब इंतहाई खूबसूरत हैं और दुनिया भर से यहाँ सियाह आते हैं और इसकी खूबसूरती को एंजॉय करते हैं। हमारे साथ स्टे कीजिएगा। आज हमने ये फ़ैसला किया कि हम मारगला की पहाड़ियों पे एक हाइकिंग का प्रोग्राम बनाएं। मैं बुखारी साहब और तारिक साहब, हम 3 लोग यहाँ से निकले। ये I-8 का इलाका है जहाँ से हम गुज़र रहे हैं इस वक्त, इस्लामाबाद हाईवे टुवर्ड्स मारगला हिल्स। सड़क के दोनों जानिब आपको ग्रीनरी, दरख्त नज़र आ रहे होंगे। ये इंतहाई खूबसूरत इलाका है और इस्लामाबाद वैसे पूरे का पूरा ही बहुत खूबसूरत है, लेकिन जहाँ मैं आज आपको लेके जा रहा हूँ ये मेरी एक्सप्लोरेशन है और मैंने ये इलाका एक्सप्लोर किया है और मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग अपनी फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ यहाँ आएँ और इन्जॉय करें। आपको यकीनन मज़ा आएगा। तो यही हम ज़ीरो पॉइंट के ब्रिज के नीचे से गुज़र रहे हैं और अब हमारे राइट साइड पे G7 का इलाका है और हमारे लेफ़्ट साइड पे G8 का इलाका है। और आपको सामने राइट साइड पे जो है ब्लू एरिया की कुछ बिल्डिंग्स नज़र आ रही होंगी और आपकी लेफ़्ट साइड पे इस वक्त ये दरख्तों के बाद जो है वो लेफ़्ट साइड पे पिम्स हॉस्पिटल, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज है। तो आप ये देख रहे हैं कि हमारी लेफ़्ट साइड के ऊपर अभी ये जो ज़ीरो पॉइंट जो पिम्स का ब्रिज है इसके पास ऊपर से गुज़र रहे हैं। लेफ़्ट साइड पे आपको सेंटोरस मॉल नज़र आएगा, मशहूर मॉल है इस्लामाबाद का। ये 3 बिल्डिंग्स जो आपको नज़र आ रही हैं और अब हम यहाँ से ब्लू एरिया की तरफ टर्न करेंगे और आपको ये ब्लू एरिया की कुछ खूबसूरत बिल्डिंग्स नज़र आ रही होंगी और सामने आपको मारगला हिल्स भी नज़र आ रही होंगी। ये आपका जी ब्लू एरिया, और ब्लू एरिया एक बहुत बड़ा बिज़नेस सेंटर है। यहाँ पे बड़े बड़े बिजनेसेस हैं, छोटे बड़े ऑफिसेज हैं यहाँ पे, और स्टॉक एक्सचेंज यहाँ पे है, सिक्योरिटीज़ एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑफिस और गवर्नमेंट ऑफिस भी यहाँ पे बहुत सारे मौजूद हैं। तो ये फजले हक रोड है, इस पे आप लेफ़्ट साइड पे देख रहे होंगे बिल्डिंग्स ब्लू एरिया फजले हक रोड की। और यहाँ से हम टूवर्ड्स सैदपुर विलेज अब जाएंगे क्योंकि मारगला हिल्स जाने वाले ट्रेल 1, ट्रेल 2, ट्रेल 3, ट्रेल 4, 5, 6 वो क्लोज़ कर दिए गए हैं कोरोना वायरस की वजह से। तो सैदपुर विलेज में हम पहुंच गए हैं। यहाँ से एक छोटी सी स्ट्रीट जाती है टूवर्ड्स मारगला हिल्स। ये आप इससे घबराइएगा नहीं। अब ये देखें, ये आप यहाँ से निकल के मारगला हिल्स पे आ गए हैं और ये एक ट्रैक जा रहा है, न्यू ट्रैक हमने एक्सप्लोर किया है। ये मुनाल की तरफ जा रहा है और यहाँ से पीर सुहावी आप पैदल जा सकते हैं। तो ये जो यहाँ तक का ट्रैक है और आगे कुछ आधे घंटे तक जो ट्रैक हमारा आएगा, ये आप पैदल बड़े आराम से सफ़र कर सकते हैं, बच्चे भी आपके साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं आपको इनवाइट करता हूँ कि आप अपने बच्चों को लेकर आएँ, अपनी फैमिली को लेकर आएँ, अपने फ्रेंड्स को लेकर आएँ, यहाँ एंजॉय भी करें। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप बारबेक्यू कर सकते हैं, आप खाने का सामान साथ ला सकते हैं और एक अच्छा टाइम यहाँ पे एंजॉय कर सकते हैं। तो इसकी खूबसूरती ये है कि आपकी लेफ़्ट और राइट पे आपको पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं और ग्रीन हैं, दरख्त हैं, इन पे लश ग्रीन आपको एरिया नज़र आएगा। और यहाँ पे चश्मे भी हैं। ये आपको चश्मा नज़र आ रहा है, साफ़ और शफ़ाफ़ पानी का चश्मा, और ये चश्मा पहाड़ों में से निकल के आ रहा है और इस वादी में आके गिर रहा है। तो इतना साफ़ और शफ़ाफ़ पानी है कि हमने इसको न सिर्फ हाथ मुँह धोए बल्कि इसको पिया भी, और इंतहाई लजीज और अच्छा पानी है, ये आप पी सकते हैं। तो यहाँ पे आप स्टे करें, आप अपने बच्चों को लेकर आएँ और यहाँ बैठें। बच्चे यहाँ नहा सकते हैं, खेल सकते हैं और आप अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम गुजार सकते हैं। तो ये चश्मा नीचे भी था और अब इसके ऊपर चढ़ के हम एक और चश्मा जो ऊपर है उस पे हम आ गए हैं। और ये भी यहाँ पानी है, यहाँ और साफ़ सुथरा पानी है क्योंकि यहाँ से लोग अक्सर नहीं गुज़रते।
اتنا اوپر نہیں آتے. تو اس جگہ پہ آپ آئیں اور اپنے بچوں کے ساتھ انجوائے کریں. تو یہ دیکھیں جناب، یہ آپ کو گرینری جو نظر آ رہی ہے، اور آپ یہاں سایہ آپ کو نظر آئے گا. انتہائی گرمی میں بھی اگر آپ آتے ہیں تو آپ یہاں انجوائے کر سکتے ہیں. اور یہ بخاری صاحب ہیں جی، اور یہ اوپر آنے کی کوشش کر رہے ہیں جہاں ہم کھڑے ہیں اس وقت اوپر. تو یہ ابھی اوپر آنے میں آلموسٹ کامیاب ہو گئے ہیں. اور یہاں ہم نے کوئی گھنٹہ 2 گھنٹے ہم نے یہاں اچھا ٹائم گزارا، اور ہائکنگ کرنے کے بعد ہم واپس آئے. تو یہ واپسی کا سفر ہے جی ہمارا. اور یہ اپوزٹ سائڈ سے جب ہم آئے ہیں تو یہ مارگلا پہاڑیوں کے ساتھ ساتھ سید پور ماڈل ولیج کا بیک سائڈ کا علاقہ آپ کو پہاڑیوں میں گھرا ہوا نظر آ رہا ہے. تو یہ ہمارا 3-4 گھنٹے کا بہت اچھا سفر رہا، اور ہم نے ریئلی انجوائے کیا. تو ہماری خواہش ہے کہ آپ بھی یہاں آئیں، انجوائے کریں. اور اس نئے ٹریک میں کوئی رش نہیں ہے، کوئی آلودگی نہیں ہے، کوئی گرد و غبار نہیں ہے. آپ یقیناً یہاں انجوائے کریں گے. تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ.